बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये मेरा बेटा है, हम मर्दान शहर में रहते। इसका मोहरों का मसला है, तकरीबन 1 साल से ये मसला इसका जारी है। तो हमने पेशावर से भी इलाज करवाया था, मर्दान से भी इलाज करवाया था। तो फिर किसी ने हमको रावलपिंडी का एक डॉक्टर साहब का एड्रेस दिया था कि इधर हम मर्दान से आया था। तो कल से हम इसका इलाज करवा रहे। तो पहले से इंशाल्लाह काफ़ी बेहतरी आ गया। तो पहले के लिहाज से अभी काफ़ी बेहतर हो गया इंशाल्लाह। तो हमारा लोग को भी यही रिक्वेस्ट है कि जिसका मोहरों का मसला होता है, जिधर भी होते हैं, तो आप रावलपिंडी गोलियर्स पे आ जाओ और डॉक्टर साहब से अपना इलाज करवा दो।